जब शहर बढ़ते हैं, पेड़ घटते हैं। बहरागोड़ा की ये नर्सरी उस कमी को भरने की एक छोटी सी कोशिश है। पाटपुर रोड साहू स्वीट के सामने एक ऐसी नर्सरी है जहां कदम रखते ही सुकून महसूस होता है। चारों तरफ हरियाली, मिट्टी की खुशबू और पौधों से भरी एक छोटी सी दुनिया। यहाँ रंग बिरंगे गेंदा फूल, खुशबू से भरे गुलाब और साथ ही केला, पपीता, आम, अमरूद जैसे कई तरह के फलदार पौधे आसानी से मिल जाते हैं। इंडोर पौधे हों या आउटडोर, घर, गार्डन या खेत, हर ज़रूरत के लिए यहाँ कुछ ना कुछ ज़रूर है। अगर आपको भी नेचर से प्यार है तो इस कहानी को ज़रूर शेयर करना